आज ही डाउटनेट ऐप डाउनलोड करें। डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड नाउ। हेलो, तुम्हारा क्वेश्चन ये है कि इनमें से कौन सा यूज किया जा सकता है प्रोड्यूस करने के लिए कलरलेस ऑर्डरलेस गैस को, जो कि पॉप साउंड देता है बर्निंग पे। तो एक्चुअल में कलरलेस और ऑर्डरलेस गैस, इसके साथ साथ पॉप साउंड से ये कंफर्म होता है कि यहाँ पे हाइड्रोजन गैस की बात की जा रही है। पॉप साउंड इस वजह से आता है क्योंकि जब हाइड्रोजन गैस आपका रिएक्ट करता है ऑक्सीजन के साथ, तो इस केस में वाटर का फॉर्मेशन होता है और उस समय ये पॉप साउंड प्रोड्यूस करता है। पहला रिएक्शन है जब जिंक डाइल्यूट HCl के साथ रिएक्ट करता है, तो ये ZnCl2 और H2 गैस रिलीज करता है। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि आपका जो पहला वाला है, उसमें आसानी के साथ हम H2 गैस को ऑब्जर्व कर सकते हैं, जो कि कलरलेस ऑर्डरलेस होता है और पॉप साउंड निकालता है। अगर हम बात करते हैं दूसरी, दैट इज जिंक जब डाइल्यूट सोडियम हाइड्रोक्साइड सोल्यूशन के साथ रिएक्ट करेगा, तो इस केस में इसका रिएक्शन कुछ इस प्रकार से होगा। दैट इज जिंक व्हेन रिएक्ट्स विद द सोडियम हाइड्रोक्साइड, दैट इज NaOH, तो ये देगा क्या, दैट इज इट गिव्स सोडियम जिंकेट, दैट इज Na2ZnO2, और इसके साथ साथ हाइड्रोजन गैस रिलीज करेगा। तो यहाँ से भी हमें हाइड्रोजन गैस मिल रहा है। अगर हम सिमिलरली बात करते हैं सोडियम बाइकार्बोनेट का डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ, तो इस केस में क्या होगा, इस केस में कुछ रिएक्शन इस प्रकार से बनेगा। सोडियम बाइकार्बोनेट का फॉर्मूला होता है NaSCO3, और ये जब रिएक्ट करता है आपका डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड दैट इज H2SO4 के साथ, then it gives the formation of the sodium sulfate, that is Na2SO4। इसके साथ साथ कार्बन डाइऑक्साइड गैस और वाटर मिलेगा। तो यहाँ पे हमें पॉप साउंड ना मिलके ब्रिस्क एफरवेसेंस मिलेगा CO2 का। तो हम कह सकते हैं कि थर्ड वाला जो है वो नहीं देगा हमको ऑर्डरलेस कलरलेस गैस, दैट इज हाइड्रोजन, जो कि पॉप साउंड देता है। सो केवल फर्स्ट और सेकंड ही राइट आंसर है। थैंक यू। क्लास 6 से 12 से लेके नीट, IIT, JEE मेंस और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें डाउटनेट ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।